क्या आपने कभी सोचा कि जब हमारी मम्मी कुछ सब्जी वगैरह तलती हैं या छोंकती हैं तब हमें खांसी या छींक क्यों आने लगती है, जिसे हम सिंपल भाषा में धसा लगना कहते हैं। असल में होता ये है कि जब मिर्च, जीरा या मसाले गर्म तेल में डाले जाते हैं तो उससे तीखा धुआं और गैस निकलती है और इस धुएं में मौजूद कैप्सेसिन नाम का तत्व हमारी नाक और गले की नसों को चिढ़ा देता है। जैसे ही ये नसें एक्टिव होती हैं, हमारा दिमाग इसे खतरा समझ लेता है और शरीर खुद को बचाने के लिए खांसी या छींक के जरिए उस धुएं को बाहर निकालने की कोशिश करता है और बस इसी प्रोसेस के रिएक्शन में हमें खांसी या छींक आने लगती है। यानी मम्मी की छौंक नहीं बल्कि हमारा शरीर हमें बचाने के लिए रिएक्शन देता है। और अगर शॉर्ट अच्छी लगी हो तो शॉर्ट को एक लाइक तो कर ही देना।